बाप रे, इस बिल के अंदर ये क्या बैठा है? चलो जल्दी से निकालती हूँ। अरे यार, ये मीना बिल के पास क्या कर रही है? हाँ, अबे कौन है? तुम्हारा बाप। अबे रीना चुप हो जा, इस बिल के अंदर नाग है नाग। क्या मीना सच में इस बिल के अंदर नाग है? मैंने ही डर से नागवाग से अभी निकाल कर दिखाती हूँ तुम्हें। तो ये डाला मैंने बिल के अंदर हाथ और पकड़ लिया नाग को। अरे मीना ये देखो, ये तो एक छोटा सा खरगोश है, अब मैं इसे पाल लूंगी। अरे यार मीना तो भाग गई, अब मैं क्या करूँ? अरे वाह, अंडा मिल गया। चलो अब मैं इस अंडे को चूजे में कन्वर्ट करती हूँ। लेकिन यार इस अंडे के अंदर से चूजे को निकालने के लिए इसको गर्म करना पड़ेगा। तो आप लोग भी वीडियो को लाइक